यह रंगों का देश है। यहाँ विविधता में एकता और एकता में विविधता है। यहाँ की संस्कृति ही इसकी धरोहर है। तो आइए देखते हैं इस संस्कृति की कुछ झलकियां। ಯಕ್ಷಗಾನ ನೀರಾಟವಾಡಿದರು ಸರಸದಲ್ಲಿ ಸಾರಸನೇತೆಯರು ಸರಸದಲ್ಲಿ ಸಾರಸನೇತೆಯರು ಆಡಿದರು ಆಡಿದರು ನೀರಾಟ ಆಡಿದರು ಸರಸದಲ್ಲಿ ಸಾರಸನೇತೆಯರು ಸರಸದಲ್ಲಿ ಸಾರಸನೇತೆಯರು भांगड़ा। उजार कट्ठे होके आंदे नी ते गजदे गाने छिंदे दे आ बूफरां च वजदे सच दी गलासी अज चलनी एक दूजे नालों सारे वादे सजदे महफिलां च हाई नी महफिलां च बोतलां दे डट खुलणे नी मैं तो दूर रही थोड़ा मुटियारे देख सानू एरिया दी जान निकले नी पुत्त जट्टां ने मारने ललचारे देख सानू एरिया दी जान निकले नी पुत्त जट्टां ने मारने ललचारे भरतनाट्यम। गिरि नंदिनी नंदित मेदिनी विश्व विनोदिनी नंदिनुते गिरिवर विंध्य शिरोदिनी वासिनी विष्णु विलासिनी जीर्णुते भगवति देशिति कंठ कुटुंबिनी भूरि कुटुंबिनी भूति कृते जय जय हे महिषासुरमर्दिनि रम्यकपर्दिनि शैलसुते कैसी लगी आपको भारत की विविधता में एकता की ये तस्वीर?